डल झील। तो आपकी डल झील जो है वह कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है आपकी डल झील। तो आइए और जान लेते हैं इसके बारे में। डल झील श्रीनगर कश्मीर की एक प्रसिद्ध झील है। जो आपकी डल झील है यह आपकी श्रीनगर कश्मीर की जो है एक प्रसिद्ध झील है। यह 14 किलोमीटर क्षेत्र में फैली हुई है। यह झील 3 दिशाओं से पहाड़ियों से घिरी हुई है। यह आपकी 14 किलोमीटर क्षेत्र है वहाँ पे फैली हुई है और ये जो है तीनों ओर से पहाड़ियों से घिरी हुई है। यह जम्मू कश्मीर की दूसरी सबसे बड़ी झील है। ये जो आपकी डल झील है ये आपकी दूसरी जो है जम्मू कश्मीर की सबसे बड़ी झील है।